नमस्कार दोस्तों, इजी इंजन जिप्सी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मारुति जिप्सी 4x4 ट्रांसफर गियरबॉक्स का डिसमेंटलिंग के लिए ये कपलिंग जो है वो रिमूव करने से पहले, सेंटर वाली नट ओपन करने से पहले, ये शाफ्ट के ऊपर में जो ये दोनों तरफ स्लॉट दिख रही है उसको स्क्रू ड्राइवर से पहले उसको सीधा करना पड़ेगा। वो जो लॉक का काम करता है उसको रिमूव करने के बाद ये जो नट है, नट के ऊपर में आप उसको मतलब कपलिंग में एक बोल्ट पहले एक फंसा देनी है, उसके अंदर में रिंग स्पैनर फंसा के उसको कहीं पे ऐसा टच करके उसको लॉक करना होता है। अभी ये कपलिंग जो है उसको ओपन करने के लिए, सेंटर बोल्ट जो है उसको रिमूव करने के लिए ये कपलिंग को लॉक करना पड़ता है। अभी सेंटर बोल्ट जो है वो मैं बॉक्स स्पैनर से ओपन कर देता हूँ और उसके बाद ये कपलिंग जो है, कपलिंग जाम है तो फिर उसको क्या है कि आपको हाइड्रो पुलर या मैकेनिकल पुलर से उसको रिमूव करना पड़ेगा। तो पुलर से रिमूव करने के लिए मैंने मैकेनिकल पुलर यूज किया हुआ है। इसका सेंटर एक शाफ्ट है, 3 लेग है, तो उसको अभी सेंटर वाला नट बोल्ट जो है उसको मैं कसते जाऊंगा ये रिंग स्पैनर से, तो कपलिंग जो है वो बाहर आ जाएगी। इस तरह से कपलिंग रिमूव कर सकते हैं। मुझे ये गियरबॉक्स के अंदर में जो सेंटर शाफ्ट है, सेंटर शाफ्ट की 2 बेरिंग और कॉपर वॉशर रहते हैं वो मुझे रिमूव करने हैं। तो मैं एक ही कपलिंग यहाँ पे निकाली हुई है और इस कपलिंग निकाल के मैं इसको डिसमेंटल करूंगा। तो ये डिसमेंटल करने के लिए जो सारे बोल्ट मैंने जो दिखाए वो सारे मुझे 1 बाय 1 ओपन करने हैं। सारे बोल्ट ओपन कर दूंगा तो ये जो गियरबॉक्स है वो डिसमेंटल हो जाएगा। इस गियरबॉक्स में 2 प्रॉब्लम थी। एक तो ये डिजायर आरपीएम के ऊपर में एबनॉर्मल साउंड देता था, मतलब 67 की स्पीड अटेंड करने पे एक आरपीएम अटेंड करता था तो एक अंदर से कंटिन्यूस एक साउंड आती थी। तो वो जो थी वो सेंटर बेरिंग, जो सेंटर शाफ्ट है उस पर जो बेरिंग 2 लगी है वो और कॉपर वॉशर वो उसको रिप्लेस करना है। एज वेल एज इसमें एक और प्रॉब्लम हो गई थी। इसको ये गियरबॉक्स को गाड़ी से जब निकाला गया तो उस टाइम पे वो ये कंडीशन थी कि गियर्स उसमें शिफ्ट हो ही नहीं रहे थे, वो न्यूट्रल हो गया था। तो इसका शिफ्टिंग जो शाफ्ट है वो भी उसका डैमेज हो गया है। तो वो शिफ्टिंग शाफ्ट जो है वो डैमेज शाफ्ट भी रिप्लेस करना है। ये ऑलरेडी मैंने ऑनलाइन मंगवा लिया है। तो ये शाफ्ट था, ये शाफ्ट है उसका मैं अब 2933280052 वो शाफ्ट है, उसका आइटम कोड है और उसकी प्राइस है 726। तो मैंने ये ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवाया है। एज वेल एज मैंने अंदर में जो 2 बेरिंग, जो सेंटर शाफ्ट की मैंने बेरिंग बोली है वो, और एक दूसरी भी एक बेरिंग है जो बड़े वाले गियर्स के साथ लगती है। तो ये सिंगल बेरिंग जो बड़े वाले गियर की जो लगती है वो बेरिंग मैंने मंगवाई है। और उस बेरिंग जो है उसका आइटम कोड जो है वो 2998580050 वो एक बेरिंग है। और दूसरी जो सेंटर शाफ्ट वाली बेरिंग, ये 2 नंग जो मैंने मंगवाई है वो बेरिंग का जो आइटम कोड है वो 2998380050 वो बेरिंग है। ये 850 की आएगी। और जो कॉपर वॉशर जो है वो कॉपर वॉशर आएगा आपको 199 रुपीज़ का एक आएगा। उसका आइटम कोड 2996280050 है। एज वेल एज अभी मैंने जो ये बताया, ये जो जहाँ पे सेंटर वाला अपना गियर जो शिफ्टिंग लीवर जो लगता है वहाँ पे वो ये बूस्ट लगता है। एज वेल एज मैंने ये किट मंगवाई है, बूट लगा रहता है रबर का। तो रबर का बूट जो है 132 रुपीज़ का मैंने मंगवाया है, वो भी मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवाया है। तो उसमें 2 पिन आई है और लीवर जो रहता है, लीवर के अंदर वाला जो मेन वाला नहीं, अंदर में छोटा वाला जो गोल लगता है वो वाला मैंने मंगवाया है। तो 130 रुपीज़ का वो है। तो ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा लिया है। अब इसको डिसमेंटल करने के लिए जो सारे बोल्ट लगे हुए हैं वो सारे बोल्ट में यहाँ पे केसिंग के ऊपर में जितने भी बोल्ट लगे हुए सारे में रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद मैंने नाइफ लिया है, नाइफ लेके वहाँ पे गैप करने के लिए मैंने इसको नाइफ को यूज़ किया है। अभी ये गैप बन गया है तो मैंने यहाँ से उसको रिमूव किया है। तो देखिए ये कपलिंग के साथ ये वाला पोर्शन निकल गया है। अब जो मुझे बेरिंग रिप्लेस करना है उसके लिए ये दोनों और पीस है उसको भी रिमूव करना पड़ेगा। तो ऊपर का कवर मैंने निकाल दिया है। अभी ये आप देख सकते हो कि ये गियरबॉक्स जो है वो खुल चुका है। अभी इस गियरबॉक्स के अंदर में मुझे एक तो सेंटर वाला शाफ्ट है उसका 2 बेरिंग और कॉपर वॉशर वो तो बदली करना है। एज वेल एज मैं एक चीज़ आपको और मैं यहाँ नोटिस कराना चाहूँगा, ये जो आप ये गियर देखिए इसमें प्ले है, देख सकते हो आप। ये प्ले की वजह से ही वो जो शिफ्टिंग लीवर है वो टूटा है, ऐसा मोस्ट प्रोबेबल, मतलब रूट कॉज जो उसकी वजह से वो डैमेज हुआ रहेगा। बाकी उसमें वो डैमेज होने का कोई दूसरा कुछ मुझे कॉज मिला नहीं है। और जो एबनॉर्मल साउंड जो दे रहा था वो 60-70 की स्पीड के ऊपर जो कंटिन्यू एक साउंड आ रही थी
तो वो साउंड जो थी, वो सेंटर वाली जो 2 बेरिंग थी वो रिप्लेस करने से वो साउंड जो है वो एलिमिनेट हो सकती है। तो ऐसा एक गेसिंग करके मैंने इसमें 2 बेरिंग जो है सेंटर वाले शाफ्ट की वो मैंने मंगवाई है, कॉपर वॉशर मंगवा लिया है। और इसमें एक ये जो प्ले मैंने बताया है बड़े वाले गियर का प्ले जो था, वो प्ले बेरिंग रिप्लेस कर दूंगा तो वो प्ले भी निकल जाएगा। तो वो बेरिंग भी जो डैमेज है तो उसको मैं रिप्लेस करूंगा। उसको रिप्लेस करने के लिए एक स्प्रिंग लॉक था वो मैंने निकाल लिया है। अब ये गियर्स जो है वो गियर्स को मुझे वहाँ से गियर्स और ये एक जो गियर दिख रहा है वो मैंने ये चीज़ल लिया है और ये हैमर लिया है, उससे मुझे इसको एक गियर को मैं रिमूव करूंगा। उसके बाद वहीं से बेरिंग को निकालूंगा। बेरिंग को निकालने के लिए अगेन मैं पुलर यूज़ करूंगा, जो मैकेनिकल पुलर जो है, जैसे मैंने कपलिंग रिमूव करने के लिए यूज़ किया था तो उसको मैं रिमूव करूंगा। अभी ये मेरे हाथ में जो चीज़ल है और हैमर है उससे मैं हैमरिंग करके उसको थोड़ा स्लाइड रोटेट करते हुए मैं इस गियर को आगे मार रहा हूँ। ये जो है गियर वो डैमेज ना होना चाहिए और जो चीज़ल है वो भी मतलब तेज धार वाली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वहाँ पे इम्प्रेशन आ जाएगा। या फिर अगर जोर से हैमरिंग करोगे तो वो वहाँ पे स्ट्रेस डेवलप हो सकता है, वो ब्रेक हो सकता है या कहीं कुछ भी डैमेज हो सकता है। तो उसको कृपया बहुत मतलब ध्यानपूर्वक उसको खोला जाए। कहाँ तो फिर उसको आप जो हाइड्रोलिक प्रेस जो रहती है, हाइड्रोलिक प्रेस के ऊपर में आप इसको खुलवा सकते हो, ये ओपन करवा सकते हो इसको। तो वहाँ पे वो इजीली मतलब कुछ मतलब ऐसा जुगाड़ करके उसको निकाल सकते हो। और उसको बिठाने के लिए भी हाइड्रोलिक प्रेस पे ही बिठाया जाता है, तो वो बेटर मतलब एक अच्छा आपको उसमें मतलब कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो बेरिंग है, बेरिंग को हैमरिंग करके निकालना या हैमरिंग करके बिठाना तो उसमें थोड़ा रिस्क रहता है। तो उसका जो जर्नल वगैरह जो है वो थोड़ा मतलब उसमें डैमेज हो जाएगा, तो वो प्ले वगैरह आ सकता है, लाइफ की उसका डिटेरियोरेट हो सकता है। और एक दूसरी चीज़ है, मैं यहाँ पे पुलर जो यूज़ करने वाला हूँ तो उसके लिए सेंटर में मैंने एक नट रखी है, नट के ऊपर में एक बोल्ट डाल दिया। और ये अभी ये उस बोल्ट के ऊपर में ये जो मैकेनिकल पुलर है वो पुलर को मैं सेंटर शाफ्ट जो उसका रेस्ट करूँगा। रेस्ट करने के बाद फिर सेंटर नट जो है वो सेंटर शाफ्ट के ऊपर मैंने टच तो कर दिया है, तो फिर नट जैसे ही टाइट करते जाऊँगा पुलर का तो बेरिंग बाहर की साइड आते जाएगी। ये जिस तरह से मैं इसको टाइट करते जाऊंगा तो बेरिंग अपना जगह छोड़ देगा। बेरिंग को अभी मैंने टेंशन में ला दिया है, तो अभी उस टेंशन में तो आ गया है। तो अभी गैप करने के लिए मैं यहाँ पे अगर वहाँ पे स्क्रू ड्राइवर और हैमर से थोड़ा हल्का सा मारूंगा तो वो जगह बनाएगा। तो मैंने ये स्क्रू ड्राइवर और हैमर से थोड़ा हल्का सा मारूंगा तो बेरिंग थोड़ा आगे जाएगा। अगेन मैं फिर सेंटर वाला नट जो इसका बोल्ट जो है मैकेनिकल पुलर का, तो पुलर का बोल्ट में अगेन टाइट करूंगा तो इस तरह से वो जगह वहां से छोड़ते जाएगा। अभी ये वहां से घूमेगा नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे एक सलिया फंसा दिया है और ये इसको मैं रिंग स्पैनर से सेंटर बोल्ट को टाइट करते जाऊंगा तो वहां से जो बेरिंग है वो बेरिंग वहां से जगह छोड़ देगा और वो बेरिंग फाइनली वो इट्स केम आउट, वो बाहर आ जाएगा, है ना। ये यहाँ पे देखिए गैप बन रहा है। अभी मुझे इसको और मतलब और मैं थोड़ा टाइट करूंगा तो ये बेरिंग आ जाएगी बाहर। तो इस तरह से ये बेरिंग बाहर आ जाएगी। ये बेरिंग तो मुझे रिप्लेस करनी नहीं, तो उसको मुझे अच्छे से ही निकालना पड़ेगा। उसको मैं मार के मतलब उसको डैमेज करके तो निकालना नहीं है। वो डबल जेट बेरिंग है तो मतलब सेल्फ लुब्रिकेटेड रहती है। तो ये डबल जेट बेरिंग जो है उसमें भी अगर मैं मारूंगा, ये सेंटर में भी एक बेरिंग है, नीडल बेरिंग है। तो ये नीडल बेरिंग जो है वो डैमेज ना हो जाए पुलर के जो सेंटर बोल्ट से, इसके लिए मैंने वहाँ पे जुगाड़ बनाया था, वो नट और बोल्ट रखा हुआ था। अब ये वॉशर है, उसके बाद वॉशर के बाद ये जो है वो गियर्स निकलेगा। ये गियर्स के बाद ये गियर्स में प्ले था, राइट। तो ये प्ले जो था वो बेरिंग उसका डैमेज है उसकी वजह से था। अभी ये बेरिंग में नीडल बेरिंग जो है वो मैं निकालूंगा। ये तो मतलब एंगेज करने वाला जो मतलब रिंग है वो है। अभी ये बेरिंग में निकालने जा रहा हूँ। तो ये बेरिंग जो आप देख सकते हो कि पूरा मतलब डैमेज हो गया है, ये पूरा बिखर चुका है, देख रहे हो आप। तो ये मतलब उसमें सारे जो नीडल्स थे वो पूरे निकल गए हैं। और सेंटर वाला देखिए, मैं ये एक्चुअली ये नीडल बेरिंग ऐसा होता है, इस तरह से होता है। ये तो केज ही रह गया है, पूरा अंदर से सारे नीडल्स निकल गए हैं, पूरा बिखर गया है। तो उसकी वजह से वो प्ले आ गया है और उसकी वजह से वो शाफ्ट भी डैमेज हुआ है। ऐसा मोस्ट प्रोबेबल तो ऐसा ही लग रहा है कि उसकी वजह से ही वो शाफ्ट टूटा होगा। बाकी दूसरा कुछ कॉज मुझे मिला नहीं है, क्योंकि वो स्लॉट भी ऐसा है कि गियर में जोर से भी अगर मैं लीवर शिफ्ट करता हूँ तो भी शाफ्ट टूटने का कोई सवाल नहीं उठता है। ये मैंने जो मंगवाई है नई बेरिंग वो मैंने यहाँ पे रखी है, जो पॉलीथीन में अभी रैप्ड है। तो जब भी मैं ये फिटिंग करना रहेगा तो मैं वहाँ से वो पॉलीथीन में से निकाल के यहाँ पे उसको फिक्स करूँगा। अभी तो चलिए जो डिसमेंटलिंग चल रहा है, ये जो मेरे हाथ में आप देख सकते हो कि ये
जो रिंग है, रिंग को ऊपर नीचे करने के लिए जो शाफ्ट टूटा है वो यहाँ से टूट गया है। इसके अंदर में इस तरह से, ये नया वाला शाफ्ट है। ये नया वाला शाफ्ट जो है इस तरह से मतलब होता है, इसमें एक स्प्लिट पिन डाली रहती है। जो टूटा हुआ शाफ्ट है वो मेरे हाथ में है। ये यहाँ पे इस तरह बैठा होता है, ये यहाँ से टूट गया था। जहाँ से मतलब बिठाने की स्प्लिट पिन जाती है, वहाँ जो होल है, होल के पास से ही वो टूट गया है। अगेन मैं उसको वेल्डिंग करके भी यूज़ करने की कोशिश की थी, लेकिन सक्सेस रहा नहीं। अगेन वो टूट गया था। और क्योंकि क्या हुआ था, मैंने ऑनलाइन ऑर्डर बुक किया था, तो बहुत टाइम के बाद मुझे ये चीज़ें अवेलेबल हुआ था। तो मैंने सोचा कि अभी गाड़ी कितने दिन खड़ी रखेंगे, तो फिर मैंने उसको वेल्डिंग करके चलाने की कोशिश की। लेकिन वो कार्बन स्टील का है, एसएस का वेल्डिंग मैंने करवाया था, लेकिन वो टिका नहीं। तो फिर मुझे मतलब एक्चुअली फिर जब मुझे सामान सारा मिल गया, जितने भी आइटम्स जो मंगवाई थी वो सारी मिल गई, तो उसके बाद में फिर मैंने इसमें असेंबली करने के लिए मैंने ओपन किया है। तो अभी ये जो गियर बॉक्स है उसको मुझे रीबिल्ड करना है। पूरा जो गियर बॉक्स है उसको नए के जैसा मुझे इसको प्रिपेयर करना है। तो उसके लिए ईच एंड एवरीथिंग मैं और भी चेक कर रहा हूँ कि जो पूरा डिसमेंटल हो गया है, सारे बेरिंग्स वगैरह जो भी है, सेंटर बेरिंग्स जो है वो ऑलरेडी ये मेरे हाथ में जो आप देख रहे हैं वो नए वाले ही है। तो ये बेरिंग यहाँ पे है, और ये कॉपर वॉशर एक नीचे की तरफ रहता है, उसके ऊपर बेरिंग के बाद डिस्टेंस के बाद अगेन बेरिंग, और ऊपर में एक दूसरा कॉपर वॉशर रहता है। कॉपर वॉशर में भी अगर हल्का सा कट लग जाता है तो मतलब 0.5 mm माइक्रोन में भी अगर कट लगी है तो फिर वो क्या है कि वहाँ पे चाल मिल जाएगी, प्ले मिल जाएगा। प्ले मिलेगा तो क्या हो जाएगा कि वो फिर कुछ डिजायर आरपीएम के ऊपर में साउंड देता है। तो ये दो बेरिंग जो है वो ऑलरेडी मैंने क्या किया था कि वो जो वेल्डेड शाफ्ट मैंने यूज़ किया था उस टाइम पे बेरिंग मैंने रिप्लेस की हुई थी। अभी ये जो मेरे हाथ में देख रहे हो आपने, वो बेरिंग मुझे यहाँ पे इसमें इंसर्ट करनी है। डिसमेंटलिंग हो गया है, तो अभी उसको असेंबली अभी की जाए। तो मैंने सबसे पहले बेरिंग डाल दिया है। अगेन ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हो कि गेयर शिफ्टिंग रिंग है, और वो लीवर जो है वो उसको मतलब वो जॉब में वहाँ पे फिक्स होता है। तो इस तरह से ये यहाँ पे रिंग बैठती है। रिंग में भी दो तरफ है, एक फ्लैट सरफेस है और एक दूसरे तरफ के कर्वेचर है। तो जिस टाइम पे आप गियर निकालोगे तो उस टाइम पे देख लेना कि जो राउंड सरफेस है वो बॉटम साइड पे जाता है, फ्लैट सरफेस ऊपर की तरफ आता है। अभी ये मैंने जो बेरिंग बिठाया, बेरिंग के बाद मैंने ये गियर जो था, जहाँ पे मैंने जो निकाला था वो गियर जिस पोजीशन में निकाला था वैसे ही मैंने बिठा दिया है। उसमें भी मतलब उल्टा और मतलब उल्टा लग जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। और उसके बाद मैंने ये वॉशर रखा है। वॉशर के बाद अब ये मुझे बेरिंग वहाँ पे पोजीशन करनी है। ये बेरिंग पोजीशन करने के लिए उसके बेरिंग और उसके ऊपर एक और छोटू गियर भी लगता है। तो वो छोटा गियर, वो दोनों को बिठाने के लिए मुझे प्रेस पे फिट करवा सकता हूँ, लेकिन अभी मैंने प्रेस पे जाना मतलब टाइम शॉर्टेज की वजह से मैंने यहाँ पे ही मतलब यूज़ कर लिया है। तो यहाँ पे फिर मैं अभी वुडन ब्लॉक वगैरह यूज़ करके उसको लाइट हैमरिंग करके उसको मैं पोजीशन कर लूँगा। ये मेरे हाथ में देख सकते हो कि एक वुडन का एक मेरे पास पीस है, उसके ऊपर मैं मेटल हैमर से हैमरिंग कर रहा हूँ। तो ये जाके वहाँ पे पोजीशन पे जाके बैठ जाएगा। तो ये इस तरह से चला जाएगा। फिर बाद में उसके ऊपर लॉक लगाना है, नथिंग एल्स, बाकी कुछ करना है नहीं है। तो ये पोजीशन करने के लिए मतलब वो ऐसा कुछ मार्किंग नहीं होता है कि वहाँ तक मुझे बिठाना है। मुझे लॉक बिठाने का जो ग्रूव है वो ग्रूव तक आ जाएगा तो ये फिर बैठ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत है नहीं। और चलिए, मैंने इसको हैमरिंग तो कर दिया है। अभी मेरे हाथ में जो क्लिप है, सर क्लिप जैसा, मतलब वो यहाँ पे मैं ये सर क्लिप ये वहाँ पे लगा दूंगा तो ये वहाँ पे लॉक का काम करेगा। ये यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर से उसको एक एंड फंसा देना है, फिर बाद में मारते हुए मतलब लाइट हैमरिंग करते हुए उसको आगे का दूसरा एंड जो है वो भी वहाँ तक आपको लेके जाना है। तो फिर वो इस तरह से ये भी यहाँ पे बैठ जाएगा। ये मैंने स्क्रू ड्राइवर से जस्ट उसको प्रेस कर दिया है, तो अभी ये वहाँ पे ग्रूव में जाके बैठ गया है। और इस तरह से ये यहाँ पे ये लॉकिंग अरेंजमेंट भी उसका जो था वो मैंने कर दिया है। अब सेंटर गियर जो है उसका मतलब ये एक मिनट, ये थोड़ा ग्रू में उसको स्क्रू ड्राइवर से फंसाना पड़ेगा। ये हो गया है, ठीक है जी। अभी ये मेरे हाथ में आप देख रहे हो, उसमें भी मैंने बेरिंग चेक कर लिया है। अभी वो जस्ट वहाँ पे मैं ऐसे रखूँगा, ये मैंने रख दिया है। और इसमें तो कुछ रिप्लेस करना नहीं था, तो जस्ट वहाँ पे रखना है। और उसको मैं थोड़ा सेंटर शाफ्ट के ऊपर में थोड़ा हैमर कर दूंगा, जो उसका शाफ्ट है उसके ऊपर, तो ये वाला गियर भी अपना पोजीशन कर लेगा। नीचे की बॉटम साइड की जो बेरिंग है वो बेरिंग वहाँ पे जाके हाउसिंग में जाके बैठ जाती है। अब ये सेंटर वाला जो है उसके लिए मैंने पहले वो वहाँ पे कॉपर वॉशर, उसके बाद नीडल बेरिंग, उसके बाद डिस्टेंस पीस और अगेन बेरिंग, तो नया वाला बेरिंग वगैरह डाल दिया है मैंने। ये सेंटर वाला गियर भी लग गया है। मेरे हाथ में जो बॉल देख रहे हो वो बॉल मुझे यहाँ पे इंसर्ट करना है। सिंपली यहाँ पे अंदर डाल देना है तो वो वहाँ पे जाके बैठ जाता है।
और ये मेरे हाथ में आप जो शाफ्ट देख रहे हैं वो शाफ्ट मुझे यहाँ से इसमें पास करना है इसमें। तो ये 3 जो ऊपर ग्रूव बनी हुई है वो बोर के उसमें आता है, इसका पोजीशन करना है। एक्चुअली वो इसके साथ जो जाव है वो भी मुझे फिक्स करना है स्प्लिट पिन के द्वारा। ये तो मुझे जस्ट उसका पोजीशन देखने के लिए मैं इसमें इंसर्ट कर रहा हूँ। वो बॉल वगैरह मैंने डाल दिया हुआ है। अभी ये आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ कि ये जो शाफ्ट मैंने रिप्लेस किया है तो उसमें क्या है कि वो जाव में फिक्स करने के लिए उसको उल्टा ना बैठ जाए, ये इसलिए मैं ये अंदर पास किया हुआ है। और दोनों का स्लॉट जो जहाँ ये मैंने उंगली रखा वहाँ पे, ये चलिए मैं लीवर डाल के ही दिखा देता हूँ। तो ये दोनों स्लॉट जो है ना वो सामने सामने रहते हैं, उसके बीच में ये बैठता है। तो अभी मुझे शाफ्ट का पोजीशन पता चल गया है, तो अभी मैं वो शाफ्ट को वो जाव के अंदर में फिक्स कर दूंगा स्प्लिट पिन के थ्रू। ठीक है जी। तो ये मैंने जस्ट वो पोजीशन फाइंड आउट करने के लिए और मैंने लिया है। अभी ये जाव मेरे हाथ में है, वो मैं यहाँ पे लगा के और उसको देख लूँगा। तो फिर यहाँ पे फिर स्प्लिट पिन जो है मुझे उसमें इंसर्ट कर देनी है। तो ये जो है वो जाव भी रेडी हो जाएगा, मुझे इसमें जस्ट स्प्लिट पिन डालनी है। तो ये मैंने पोजीशन कर लिया है। अभी इसको मैं रख के उसमें स्प्लिट पिन जो है उसको हैमर के थ्रू अंदर इंसर्ट कर दूंगा। ये मेरे हाथ में मैं बताता हूँ आपको, ये मेरे हाथ में जो दिख रहा है वो पिन है छोटी सी, वो पिन जो है मुझे यहाँ पे इंसर्ट करना है। वो सॉलिड नहीं है, होलो पिन है, एज वेल एज वो उसके ऊपर में पूरी कट लगी हुई है। तो अभी मैं उसको इंसर्ट कर दूंगा तो वो वहाँ पे अपना पोजीशन बना लेता है। ये गियर शिफ्टिंग जाव भी रेडी हो गया है। ये इसमें जो एक रिंग है इसके नीचे, गियर के नीचे, वहाँ में इस तरह की सेम रिंग है वहाँ पे जो मैंने पहले ऑलरेडी इंसर्ट कर रखी है। तो इस तरह से इसमें ये जो मैंने उंगली से दिखा है वहाँ पे वो रिंग है, वहाँ पे ये जाव मुझे इंसर्ट कर देना है, उसकी ग्रूव में लगाना है। ऐसा ना हो कि वो बिठाते टाइम वो वहाँ पे वो रिम के नीचे या रिंग के ऊपर में लग जाए तो फिर शिफ्टिंग होगा ही नहीं। तो वो कंफर्म कर ले कि वो ग्रूव में ही बैठना चाहिए, वो जो रिंग है रिंग के ग्रूव में ही वो जाव बैठना चाहिए, अदरवाइज नहीं तो वो शिफ्टिंग नहीं हो पाएगी। अभी इसमें मैंने जो एक बॉल इंसर्ट करनी थी वो मैंने डाल दी है। अब ये कवर जो है, एक कवर को मुझे मतलब जस्ट क्लीन कर लेना है। एक एमरी पेपर से, मुझे फाइन पेपर रहता है उससे भी क्लीन कर सकते हो या नाइफ से किसी भी क्लीन करके फिर उसको लगा सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा लुब्रिकेशन ऐड करना होता है, मतलब ग्रीस वगैरह अप्लाई कर दो, ताकि वहाँ पे एक ओरिंग है, सेंटर शाफ्ट जो है वहाँ पे एक ओरिंग है, वो ओरिंग डैमेज हो जाएगी अगर कवर लगाने के टाइम पे अगर ओरिंग को मतलब उसमें क्या है कि शार्प एज रहती है। ये जो कवर जो बैठता है सेंटर में जो होल है वहाँ पे, तो शार्प एज की वजह से ओरिंग कट सकती है, इसीलिए वहाँ पे ग्रीस वगैरह कुछ अप्लाई कर देना है। लुब्रिकेशन ऑयल भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे हाथ में जो ये मैंने अभी ये लगा रहा हूँ वो लिक्विड गास्केट है, एनाबॉन्ड का लिक्विड गास्केट जो मार्केट में अवेलेबल है, 20 रुपीज़ का आता है। तो वो लिक्विड गास्केट जो है वो मैं इसके सरफेस पे अप्लाई कर देता हूँ। दोनों सरफेस जो है एकदम क्लीन है, नीट है, उसको सरफेस को क्लीन करने के बाद ही गैस्केट इसके ऊपर मैं अप्लाई करूँगा तो वो अच्छे से सीलिंग दे देगा। अगर इसको खोलने के टाइम पे वहाँ पे अगर कुछ मतलब चैम्पियन 55 ऐसा कुछ जो पेपर गास्केट अगर निकला है तो फिर आपको गास्केट कट करके लगाना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ पे सीम जो है वो सीम इंसर्ट करनी पड़ेगी, ताकि वो अंदर का जो गैप है वो क्लियरेंस जो है वो सेम बैठे मिल जाए हमें। तो फिर इस तरह से मतलब आप लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिक्विड गास्केट यूज़ किया हुआ है, लिक्विड गास्केट यूज़ करके मैंने इसको जस्ट यहाँ पे अभी फिट कर दिया है। उसमें मैं थोड़ा लाइट हैमरिंग कर देता हूँ उसके कवर के ऊपर में, ताकि वो अपना पोजीशन ले ले। अभी इस तरह से मतलब ये जो है आप देख सकते हो कि अभी इसमें मुझे जो नट मैंने जो बोल्ट निकाले हुए हैं बोल्ट मुझे इंसर्ट करने हैं 1 बाय 1। तो मुझे मतलब जगह जगह पे छोड़ के तो मैं उसको टाइटिंग करते जाऊँगा। अभी तो फिलहाल तो ये जो कवर है, कवर को पोजीशन करने के लिए मैं उसको लाइट हैमरिंग कर रहा हूँ, तो वहाँ पे वो पोजीशन कर लेगा। तो ये लाइट हैमरिंग हो जाएगा तो फिर मैं थोड़ा मतलब उसमें बोल्टिंग कर सकता हूँ। अभी ये चलिए हो गया है, उसने पोजीशन ले लिया है कवर ने। अब मेरे पास जो बोल्ट पड़े हैं तो मैंने पहले से ही मतलब 3 साइज़ के बोल्ट है इसमें, तो एकदम एक्सट्रीमली लेंथ वाले जो बोल्ट है वो बॉटम साइड पे लगते हैं। मैंने निकाला जब भी तभी मैंने मार्क करके ही निकाला था
कि मुझे कौन सा बोल्ट कहाँ लगाना है। जो छोटी लेंथ वाला है बोल्ट तो वो मतलब लग तो जाएगा क्योंकि हाफ थ्रेड तो पकड़ ही लेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो वहाँ जहाँ पे लंबा बोल्ट डालना है वहाँ पे छोटा वाला बोल्ट डाल दिया। तो ऐसे उसको मार्किंग करके अगर निकालते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। निकालने के टाइम पे थोड़ा माइंड कर लेना चाहिए कि ये बोल्ट जो है छोटे वाले हैं वो कहाँ कहाँ लगे हुए हैं और एक्सट्रीमली जो बड़े हैं वो बॉटम साइड पे लगे हुए हैं। उतना देख के उसको फिर जहाँ से जो बोल्ट जैसे निकाले हुए हैं तो 3 साइज़ के बोल्ट है तो हम वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इस तरह से मतलब ये असेंबली करते जाना है। अपोजिट साइड पे जैसे ही हम टाइटिंग के लिए यूज़ करते हैं कि अपोजिट साइड का बोल्ट जो है टाइट करना है, तो ये एंड पे टाइट किया तो उसका अपोजिट एंड पे टाइट करना है। ऐसे करते कवर को ग्रेजुअली वहाँ पे दोनों कवर को मिला देना है। केसिंग में ग्रेजुअली दोनों तरफ से मिल जाएगा तो फिर वो बेरिंग मतलब जो तीनों कपलिंग जो है वो फ्री चलनी चाहिए। ये टाइटिंग कंप्लीटली फिट टाइटिंग एकदम फुल टाइट कर देते हैं। उसके बाद ये जो है कपलिंग पूरी फ्री चलनी चाहिए। अब मैंने ये गियर बॉक्स के जो ये सेंटर शाफ्ट जो है, सेंटर शाफ्ट के ऊपर में एक लॉक रहता है, वो लॉक मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। वो वहाँ पे एक ग्रूव है सेंटर शाफ्ट के ऊपर में जो पोर्शन बाहर निकलता है वहाँ पे, और फिर इसको मैंने ये जो टी स्पैनर है, टी स्पैनर से उसको मैंने यहाँ पे टाइट कर दिया है इसको। तो ये जो सेंटर शाफ्ट है वो भी अपना अभी पोजीशन छोड़ेगा नहीं, वो वहाँ पे ये जो सेंटर में जो उसको जो एक क्लिप लगाई हुई है उससे वो ये लॉक से वहीं रुकेगा। मैंने उसको सफिशिएंट टाइट कर लिया है। मैंने रिंग स्पैनर पे मतलब टी स्पैनर से भी किया है और ये रिंग स्पैनर से फाइनली में चेक कर लिया कि कितना मतलब ये टाइट है ही, ऐसा मैंने कंफर्म कर लिया। अभी ये पीछे में जो है एक ग्रूव दिख रही है तो उसमें एक बॉल मुझे डालना है। ये जो है वो बॉल स्टील का बॉल जो है वो मुझे डालना है। उसके बाद एक स्प्रिंग डालनी है। स्प्रिंग डालने के बाद वहाँ पे एक नट जो है वो एलन की बोल्ट से मुझे कस देनी है। तो ये कसने के बाद जो मैंने शाफ्ट जो डाली है वो शाफ्ट के अंदर में 3 स्लॉट ग्रूव है, वो ग्रूव के अंदर ये बॉल जो है वो वहाँ पे वो शाफ्ट को पोजीशन पे रखता है ताकि वो वही जो गियर हमने जो गियर शिफ्ट किया है वो गियर में ही गाड़ी मतलब वो गियर ही एंगेज रहेगा। दूसरा गियर अपने आप मतलब चेंज नहीं कर लेगा, नहीं तो वो जो शाफ्ट है वो आगे पीछे हो जाएगा। और ये आखिरी जो फाइनल है, ये मैंने कपलिंग तो रिमूव की नहीं थी इसमें, क्योंकि मुझे इसमें यहाँ से कुछ मतलब ना ऑयल सील रिप्लेस करनी थी ना इसमें बेरिंग रिप्लेस करनी थी। इसलिए मैंने ये वाली कपलिंग तो ओपन की ही नहीं, सिर्फ एक सिंगल कपलिंग ओपन करके मैंने जो बेरिंग रिप्लेस करनी थी वो 3 बेरिंग और 2 कॉपर वॉशर वगैरह मैंने रिप्लेस कर दिया। एज वेल एज शाफ्ट जो था वो भी मैंने फिट कर लिया। अभी इसमें ये कपलिंग मैंने इसलिए नहीं रिमूव किया क्योंकि यहाँ पे मुझे बेरिंग भी रिप्लेस नहीं करनी है या यहाँ पे ऑयल सील भी नहीं डालनी है, तो मैंने ये कपलिंग रिमूव नहीं किया। अगर रिमूव करना है, अगर बेरिंग रिप्लेस करनी है तो समवॉट सिमिलर जैसे वो कपलिंग मैंने एक बोल्ट उसमें डाला था और फिर एक रिंग स्पैनर डाल के फिर बाद में मैंने उसको लॉक किया था और फिर बॉक्स स्पैनर से उसको एक्सियली फोर्स दे के उसको मैंने ओपन किया था। तो और हाइड्रो पुलर से उसको पुल करके बाहर निकाल सकते हो। तो ऐसे ही ये कपलिंग भी रिमूव कर सकते हैं अगर वहाँ की अगर बेरिंग और ऑयल सील रिप्लेस करनी है तो। अदरवाइज अन्यथा रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको गियर बॉक्स का जो डिसमेंटल करना है जैसे जिस तरह से मैंने किया तो उतना अगर रिप्लेस करना है तो फिर सिंगल कपलिंग के ओपनिंग से भी आपका हो जाएगा। अभी ये जो अभी मैंने लास्ट वाला जो कपलिंग लगाया है उसके भी सारे बोल्ट अच्छे से टाइटिंग कर लेना है। टी स्पैनर है तो फिर जल्दी से हो जाता है, रिंग स्पैनर से फाइनल टाइटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से मतलब अपोजिट मतलब एक बोल्ट के सामने वाला बोल्ट अपोजिट बोल्ट जो है वो टाइट करते जाना है ताकि वो अच्छे से वो पोजिशन कर ले। अब ये रिंग स्पैनर से मैं सफिशिएंट टाइटिंग कर रहा हूँ। तो इस तरह से मतलब ये गियर बॉक्स का जो असेंबली है जस्ट कंप्लीट हो ही गया है और मैंने उसका जो फ्रीनेस वगैरह भी चेक कर लिया है। अभी चेक जो करना बाकी है वो है गियर शिफ्टिंग, 2 व्हील हायर और 4 व्हील हायर 4 व्हील लोअर। वो शिफ्टिंग जो है वो मैं यहाँ पे अभी उसमें गियर इंसर्ट करके जो लीवर है वो इंसर्ट करके मैं उसको ये चेक कर लूँगा फाइनली। और दूसरा एक चीज़ है कि इसके जो बॉटम से मैंने ऑयल ड्रेन किया था वो प्लग जो मैंने निकाली थी वो प्लग को भी मैं अभी ही फाइनल फुल टाइटिंग कर लूँगा, क्योंकि मुझे जो ऑयल डालना है वो तो गियर शिफ्टिंग लीवर जो ऊपर में फिक्स करूँगा वहीं से ही ऑयल डालना है। तो मुझे फिर इसका जो गियर बॉक्स का जो
4x4 ट्रांसफर गियरबॉक्स के नीचे में जो बॉटम प्लग जो है वो बॉटम प्लग को भी मुझे फुल एंड फाइनल टाइट कर ही देना है। ये कपलिंग का जो सेंटर बोल्ट मैंने निकाला था वो सेंटर बोल्ट को भी मैं सेम उसी तरह से जिस तरह से निकाला था मैंने एक बोल्ट इंसर्ट किया था और एक रिंग स्पैनर उसमें फंसा के उसको लॉक कर दिया। उसके बाद सेंटर नट जो है वो सेंटर नट मैंने ये जो बॉक्स स्पैनर है उससे मैंने निकाला था। तो इसी तरह से उसको टाइट भी करना है, उसी सेम प्रोसीजर है। उसको टाइटिंग के लिए भी इसी तरह से ये देखिए, ये इस तरह से स्पैनर मैंने रिंग स्पैनर फंसा है, ऊपर से नट डाली बोल्ट डाला था और ये लॉक हो गया। अब ये फ्लोर पे रेस्ट है तो कहीं जाएगी नहीं कपलिंग। और मैं सेंटर वाला जो सेंटर वाला नट जो है उसको मैं मार रहा हूँ। उसके बाद वो जो नट जो मैंने बिठाई उसके ऊपर भी लाइट हैमरिंग करके वो जो ग्रूव है वो ग्रूव के अंदर में उसको मोड़ देना है ताकि उसको लॉक हो जाए। ये जो मैंने गियर बॉक्स के सपोर्ट्स निकाले थे, गियर बॉक्स के सपोर्ट्स जो मैंने निकाले थे वो इजी हैंडल करने के लिए निकाला था कि भाई गियर बॉक्स को मैं इजीली हैंडल कर सकूँ, उसको मतलब कैसे भी घुमा के ओपनिंग कर सके, इसके लिए मैंने सपोर्ट निकाला था। अभी सपोर्ट के भी ऊपर भी 4 बोल्ट रहते हैं तो वो 4 बोल्ट मैंने यहाँ से मतलब कस देने हैं। तो मैंने ये जो है टाइटिंग कर दिया है चारों बोल्ट। तो ये इस तरह से ये जो था लीवर भी मतलब ये जो सपोर्ट था वो भी लग गया है, एज वेल एज एक बॉटम साइड पे और एक सपोर्ट दूसरा लगता है। अभी ये जो सपोर्ट है उसके अंदर में फाउंडेशन बोल्ट लगे हुए हैं, उसमें सपोर्ट के अंदर में भी फाउंडेशन जो है वो मतलब रबर का रहता है तो जो वाइब्रेशन है वो वहीं पे डंप हो जाता है। ये भी यहाँ पे भी 4 बोल्ट रहता है, फ्लेक्सिबल माउंटिंग के ऊपर भी फिक्स हो जाता है। तो ये सपोर्ट भी लग गया है। ऑलमोस्ट ये पूरा गियरबॉक्स जो है 4x4 ट्रांसफर गियरबॉक्स रेडी हो गया है। अभी इसमें मैंने जो रिप्लेस करना था वो कर दिया है अभी, और मैंने इसको मैन्युअली रोटेट करके भी देख लिया है, उसमें फ्रीनेस है, कोई मतलब एबनॉर्मल साउंड वगैरह भी कुछ नहीं मिला है। एक जजमेंट लगी जाता है, जो फ्रीनेस है वो एक विजुअल मतलब आप एक घुमाते हो तो एक फील आती है, उससे भी पता चल जाता है कि इसमें साउंड है या आएगा नहीं आएगा या डाउटफुल है। तो वो चीज़ जो है वो अभी गियरबॉक्स में यहाँ पे मैंने हाथ से मतलब घुमाया है, उसको कोई मैन्युअली ड्राइव वगैरह दे के तो चेक नहीं किया है, लेकिन एक जजमेंट से पता चल जाता है कि भाई फ्रीनेस है, वो साउंड भी नहीं है। एज वेल एज जब मैं उसमें 90 नंबर का ऑयल जब डाल दूंगा तो इसमें ऑयल की जो क्वांटिटी पड़ती है वो ऑयल की क्वांटिटी है 800 ml पड़ती है, मतलब लीटर में 200 ग्राम कम। ये मैंने एक यहाँ पे एक बूस्ट जो मंगवाया था वो मैंने बिठाया है। और ये हाँ, ये एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि लीवर जो बैठता है तो ये जो स्लॉट है ऐसे मैच करना है। ये ऊपर वाला एक कवर है, स्प्रिंग है, तो ये ऐसे मैच कर देना है और फिर उसको रोटेट कर देना है। अगर उसको क्लॉकवाइज रोटेट करोगे तो लॉक होगा, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करोगे तो ओपन हो जाता है। तो लीवर जो है बहुत टाइम ऐसा होता है कि ऑयल रिप्लेसमेंट करने के टाइम पे लीवर निकल नहीं रहा है। तो ये बहुत ही सिंपल है, उसको ये जो सेंटर वाला जो पुश कैप है वो कैप को नीचे दबाना है, वो नीचे दबने के बाद उसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर देना है तो वो खुल जाता है। और क्लॉकवाइज अगर मैं ये देखिए स्क्रू ड्राइवर से मैं सिंपली उसको पुश कर दूंगा, ये जब पोजीशन में लगा रहता है तभी भी इसी तरह से करना होता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप लीवर निकालने के लिए कोई गियरबॉक्स निकालने की जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही मतलब आप जहाँ पे गियरबॉक्स लगा है वहाँ एज इट इज़ लगा रहेगा। और फिर बाद में ये लीवर जो है वो रिमूव करके वहाँ से ऑयल टॉप अप कर सकते हैं और नीचे वाले प्लग से ऑयल ड्रेन कर सकते हैं। और ये मैंने जो बूथ मंगवाया था 132 रुपीज़ का ये बूथ है, तो इसमें 2 पिन आया था, स्प्रिंग आया था, 2 बॉल आया था, ये बूथ आया था। जो ये रबर का है वो जो इससे मतलब क्या हो जाता है उसमें पानी वगैरह नहीं जाता है। रेनी सीजन में पानी चला जाता है गियर बॉक्स के अंदर में अगर ये बूथ अगर डैमेज है तो। और ये मेरे को 132 रुपीज़ में ही मिला है, ये मतलब जेन्युइन नहीं है, लोकल मेड ही है, लेकिन मैंने मेरा पर्पस यही था कि अंदर वाटर ना जाए। अगर वो रबर क्वालिटी अगर अच्छा नहीं है, डिटोरेट हो गया तो मैं रिप्लेस अगेन कर लूँगा, लेकिन एक बार ट्राई करने के लिए मैंने 132 रुपीज़ का ये यूज़ किया। ये देखिए यहाँ पे इजीली गियर शिफ्ट हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे ये देखिए ये अभी 4 व्हील हायर है, ये न्यूट्रल हो गया है और ये 4 व्हील लोअर है, ठीक है जी। अभी ये अगेन न्यूट्रल हो गया और ये यहाँ से ये 2 व्हील हायर में मैंने इसको शिफ्ट कर दिया है। तो इस तरह से ये 2 ही मतलब कपलिंग रोटेट हो रही है 2 व्हील हायर में। तो इस तरह से मतलब ये एकदम इजीली मूव हो रहा है। आशा रखता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा, हेल्पफुल रहेगा। जय हिंद।